आज तारीख है 22 नवंबर 2022, समय हो गया है 10:55 PM. Now I will explain you. This is the complete investigation which is related to the terrorism's route in India. That means how much deep it is, and who are responsible. It's never a subject whether they took 1,000 rupees or 1 lakh crore rupees. But if it's coming from the tunnel of terrorism, that is the investigation. Now I will tell you since when the complete investigation comes on. In 2015 or 16, fake news, firstly I'm telling you a news comes in a light in social media that Kejriwal's party, second term won in Punjab election, and while he finalized himself to contest on a MLA seat in entire India, that he took the money and he sold the tickets to Khalistani groups. That was the matter of investigation. Since then, the IB, Intelligence Bureau of India, selected so many boys and men for as an SPG. SPG means they select a person. They follow them in public, where they are going, what they are listening. By this method, they can very easily can spy any den. Any den means in very core area. Oh, since then, when the news comes in a light related to Arvind Kejriwal's Aam Aadmi Party took the bribe and the money, and they sold out the tickets to Khalistanis in 500 crore rupees. It was really a very big buzzer for Intelligence Bureau of India, and they took direct investigation to investigate, and without IB permission, even not Central Vigilance can start the investigation. In any case, first IB take the responsibility and forward the case to Central Vigilance. And then they appoint IB officer as a vigilance commissioner. No. This is very wrong thinking that anyone can come in Central Vigilance directly from, whether they are from police or whether they are from a CBI or whether they are from any other department. No. IB decide. And RAW. RAW is a very separate department. RAW is not like, because like in Pakistan, there is only one intelligence agency. They tried to open IB also, but they did not succeed in it. But in India, there is a two intelligence agencies, and they do very sharply their work. One is Intelligence Bureau of India, another is a RAW. Now what happens in investigation? We find out very easily that this is a fake news to gain the advantage in election. By whom? Who is running the news? As we came to know that this is a completely fake news, and just to frame Arvind Kejriwal, because we are IB, we know now the election in Delhi is going on, we don't care what will be the impact, but yes, this is the time, according to me, to tell you what is the right and what is the wrong. Whether the I'm each and everyone knows that I am a Bharatiya Janata Party commissioner also. I bought Bharatiya Janata Party. I bought INC India, but I never take any kind of inside mentality of fingering. No. That is not my baby. No, that is not my task. Now the subject is who run that fake news. Because they want to kill Arvind Kejriwal. Since then, we diverted the complete investigation to chase a person who run that news. And why?
Since then, that a complete investigation goes to Pakistan, Bangladesh, to Iraq, Iran, and a very famous name. It's a Khalsaid organization was on radar of IB, and some of the organization and restaurants and other companies which is running by the Khalsas. Now yesterday a very very good investigation we reached up to a link from Uzbekistan. Finally we able to reach to the headquarter of Babar Khalsa in Uzbekistan. And the kingpin of Nihangs. Who are the Nihangs? Who are they? Why are they here? Sincerely. I did not forward the investigation to IB, another department, because it's still under investigation matter, and I let them allow to upload the server. It was amazing. You know what they do, Khalsas and other person, they do capture the women's in golden cage. Now this is the time for buzzer for Uzbekistan. I was in SPG in Uzbekistan since last 2.5 years. I was working in Uzbekistan. You know who is running the agenda of Khalistan from India, especially for a Sikh nation, Khalistan from India? You know who are they? Uzbekistan. Exactly. I sent my special army to Uzbekistan, and we surrounded the headquarters. And continuously from last 5 days, we raided Al-Shabaab, Jaish-e-Mohammed, ISIS, Harkatul Ansar, headquarters. वो खत्म तो सब खत्म इनका लश्कर तैयबा. I'm very much happy to means I'm very much happy to give you a result by the Intelligence Bureau of India. Definitely, whatever I'm saying, the company BAE Systems, Albert Rees, all are my assets companies. And we are working very hard, because the upper level, we don't care what political lobby here think, yeah, what police think, yeah, what army thinks. No, we know what to do. We know how to do. We are really a very, very bad chasers. Very bad chasers. We chase them. And since then, from Babar Khalsa investigation was framed to Arvind Kejriwal, we are very much alert, and we managed to raid Khalsa headquarters in Uzbekistan. And we raided their palace, their houses. Who was the Guru Nanak? He was a Muslim. This is IB report. Write it down on a paper. Swarn Mandir is a mosque. It's not a mandir. It's a mosque. Sardars are the Sikh. They're working for an Islamic world. My challenge to Nihans. पंगा लेके देख लो, तुम्हारे बंदे हमने उठाए. मैंने मैंने उतारे अपने 5,000 स्पेशल पैरा ट्रूपर्स,
on Babar Khalsa headquarters. Myself Hitesh Mandal, Twitter handle @HiteshR1, IB Chief of India. 1717, 1717. हमें पता है हम कौन है। पीछे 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 अगर तुम्हारे क्या कहते हैं गाड़ी लगा दी ना हमने तो गोभी खोद देंगे तुम्हारी। क्या सोच रहे थे स्वर्ण मंदिर में बैठे हुए जत्थेदार, तुम्हारा इतिहास नहीं ढूंढ सकते? क्या लगा आपको कि भारत के अंदर आम आदमी पार्टी, हाँ बिल्कुल विजिलेंस की क्लियरेंस केजरीवाल को, मेरे से पूछा गया कि अरविंद केजरीवाल को विजिलेंस की क्लियरेंस मिली नहीं मिली, वो जांच में ही नहीं है तो क्लियरेंस का सवाल क्या उठता है? केजरीवाल जांच में ही नहीं है भाई, कभी जांच में आएंगे तो क्लियरेंस पकड़ा देंगे। वो जांच में ही नहीं आया ना बंदा, फेक न्यूज चलाई थी ना, और चलावाने वाले और कोई नहीं थे, उज्बेकिस्तान वाले थे, वाया उज्बेकिस्तान स्वर्ण मंदिर ने यह न्यूज चलवाई अकाल तख्त। क्यों अमरिंदर जी, बादल साहब, छुपे हुए मुसलमान? अबे हम आईबी वाले हैं यार, क्या बात कर दी तुमने। तुम्हारे सरदार की फोटो भेज दूं अभी तुम्हारे पास हैं? भेजूं? व्हाट इज द स्टोरी ऑफ गोल्डन केज, सोने का पिंजरा हैं? बेवकूफ समझ रहे हो मेरे को? चिंता मत कर, अभी आर्मी उतर रही है वहाँ पे, मेरी अपनी आर्मी है, उतार रहा हूँ, कुछ नहीं कर पाओगे, तुम्हारा सब जब्त कर लिया हमने। आराम से यहाँ भारत के अंदर स्वर्ण मंदिर बना करके जो मर्जी करे जा रहे हैं। पंजाब में अगर केजरीवाल इलेक्शन लड़ेगा तो सिर्फ उस पर बब्बर खालसा वाले होंगे, खाल खींच लेंगे तुम्हारी हम, समझ में आ गई? बोल दे वहां पे अगर लड़कियां नहीं छोड़ी ना बेटा पिंजरे में से, नहीं छोड़ेगा तो तू ही, वजन अच्छा खासा है बंदे में, क्यों वजन अच्छा खासा है? 200 रुपए किलो बात कर रखी है मुसाद से मैंने, बहुत हरामी किस्म का आदमी हूं मैं। ये पता है क्या सोच रहे बब्बर खालसा वाले, कि हम लोग पाकिस्तान और ईरान और इराक जाएंगे? छूतिया समझा है उस बंदे को ढूंढने का, तुम्हारे सरदार को पकड़ लिया हमने असली वाले को, सारे चोदना सिखा रहे हैं फोसड़ी के। वे भारत है ये, चुपचाप चले जाओ, चुपचाप माँ के लौड़े हैं मुसलमान भोसड़ी के, जूदा हैं, जूदा समझते हो, जूड़ा होता है बहन के लौड़े, चोदना सिखा रहा है। रात को औरत बन जाएगा, दिन में मर्द बन जाएगा, मर्द है तू बहन के लंडे, असली वाला बन के लड़ना, मुसलमान है तो मुसलमान बन के आ लड़ने के लिए, गांठ फट रही है, क्यों गांठ फट रही है बहन के लौड़े? ओम का सहारा क्यों ले रहा है, खंडे का सहारा क्यों ले रहा है? आ ना, लेके आ ना, मुसलमान बन के आ, क्यों गांठ फट गई पैगंबर की, मां चुत गई तुम्हारे अल्लाह की बहन के लौड़ो, गांठ में दम नहीं रहा अल्लाह के और पैगंबर के? बहन के लौड़े बहुत सीर गए छत मावर, हम लड़के युद्ध में आएंगे, मां की चूत मारी इनकी, क्यों बे ओए जत्थेदार, हाँ बे खड़ा भोसड़ी के, मां के लौड़े उज्बेकिस्तान से उठ के यहां आ गए बहन के लंडे, चोदना सिखा रहे हैं। आर्मी उतार रहा हूँ बेटा, उसके बाद काटूंगा सरेआम उज्बेकिस्तान, सरेआम काट, मैंने कहा था, मैंने पहले ही इंट दिया था इन बहन के लंडों को, पूरा पंजाब काट के फेंक दूंगा बहन के लौड़े, चोदना बस कही हो। बब्बर खालसा का हेडक्वार्टर उज्बेकिस्तान है, और बब्बर खालसा जो एजेंडा है उज्बेकिस्तान से चलाया गया, बता जानते हो कहाँ से? बुखारा से। अब बोल भोसड़ी के, अब बोल क्यों है बुखारी, ओए उज्बेकिस्तान में कौन है वो बैन गैलेंड?
माँ के लोड़े इतनी एमबीआरएल मारूंगा ना, एक जिंदा नहीं छोड़ूंगा उज्बेकिस्तान में, छांट लूंगा टमाटर मूली। भोसड़ी का चोद ना सिकारा बहन का लौड़ा। अरे ये तीन बंदे हैं वहां पे, तीन बंदे थे वो जो है, क्या कहते हैं, इंसर्जेंसी की टेप। हाँ बे बुखारा में ही है ना इंसर्जेंसी की टेप। क्यों चोदना सिखा रहे हो बहन के लड़ो? वहां चोद दी तुम्हारी मैंने कल बहन के लंडो, सारा खजाना लूट लिया। आई बी समझ में आई? इंटरनेशनल ब्लैक इंटेलिजेंस ब्यूरो ऑफ इंडिया। फिर भाग के लौड़ों का सारा खजाना ही ले लिया। जानते हो खजाने में क्या है? हैं? 600 फुट बाय 600 फुट बाय 600 फुट लिख कागज पे कि गोल्ड क्यूब है, 600 फुट बाय 600 फुट बाय 600 फुट के गोल्ड क्यूब है। जानता कितने हैं वो? हैं? 2 लाख करोड़ क्यूब्स हैं। और किन के साथ रखे गए हैं? नहीं बता, मैं बता देता हूं। 30 फुट ऊंचे 4 दांत वाले हाथियों के साथ। काट दूंगा पूरा उज्बेकिस्तान बहन के लिंडो, एक एक सरदार काट देंगे। अब हमारा हाथ ऊपर। मैंने ढूंढा और सुनेगा, बुखारा के दूसरे महल के नीचे क्या है? जानते हो कौन था बहन का लोड़ा भोसड़ी का? मोहम्मद का खजाना। तेरी बहन की चूत, मोहम्मद का खजाना मेरे पास, माँ का लोड़ा भोसड़ी का काबा तेरी बहन की चूत मारी। मोहम्मद का खजाना क्या बोला पता उसने? झापड़ किसने मारा था मोहम्मद के? बोला हितेश ने मारा था। बोले एक झापड़ में मार दिया तो उसने मोहम्मद। 2 हाथी काले और सफेद हाथी 30 फुट ऊंचे लिख 2 लाख करोड़ ना, ऐसे नहीं है वो काले और सफेद हाथी बेटा। काले और सफेद हाथी बीच से काटे गए हैं डायगोनली और दोनों को जोड़ा गया है ब्लैक एंड व्हाइट। काले और सफेद हाथियों को मार के डायगोनली काट के बीच में जोड़ा गया है बेटा, ये होता है खजाना। साले भोसड़ी के आए इंडिया लूटने, टमाटर मूली छाटूंगे। निकलो बैठ के लड़ो, कूद जाओ जाके समुद्र में। इंटरनेशनल बदतमीज है हम। पैसा कौन मोदी माँ की चूत बहन के लौड़े की? आया बहन का लौड़ा, आया साझा का खजाना बचाने। ये बैठे हुए स्वर्ण मंदिर वाले यहाँ पे हितेश को रोकेंगे। अब मैं वही हितेश हूँ, एक झापड़ में ही मर गया था मोहम्मद। याद आया? और बताऊं बेटा, मोर भी है वहां पे 600 फुट लंबे, दो लाख करोड़ कहाँ है नहीं बताऊंगा। वो लड़की जो पिंजरे में रखी है ना तुमने बेटा, वो मीनार देख रहा है? वो मीनार वो वाली, उसमें ऊपर है पिंजरे में। मैं भी जानता हूँ कुतुब मीनार में क्या है ऊपर, बोला नहीं है कुछ है। लड़कियां कैद कर रखी है हरामियों के। चोदना सिखा रहे हो बहन के लंडो मेरे को? वो जो पिंजरे में लड़की है ना गोल्डन केज में, माँ के लोड़े ऊपर वो मीनार में रखी हुई है वहां पे बुखारा में। छोड़ सब बहन के लंड, सारी लड़कियां छोड़, बहन चोद दूंगा तुम्हारी एक एक की, काट के फेंक दूंगा बहन के लोड़ो पूरा उज्बेकिस्तान। रेजस बटालियन इसे कहते हैं कमाना।
कमाओ तो हितेश भाई जैसे कमाओ, वरना क्या कमाया। और सुन, 600 फुट बाय 600 फुट बाय 600 फुट लिख कि डायमंड है, डायमंड व्हाइट, एक डायमंड का साइज है 600 फुट बाय 600 फुट बाय 600 फुट। जानता है कितने? 2 लाख करोड़। मैंने पता है क्या सोचा, माँ की चूत पहन के लाड़ो इंडिया का बॉर्डर जो है ना, सारे डायमंड निकाल के इंडिया के बॉर्डर पे लगाऊंगा, अंतरिक्ष से दिखना चाहिए बहन चोत, बॉर्डर यूं दिखे इंडिया का, ऐसे इतना झकास लगेगा ना देखने में। चलो ए गरीबों उस तरफ। मोहम्मद का खजाना यहाँ आ गया। कह रहे यार इंसर्जेंसी की टेप, बाकी चूत बजा बैठ के लौड़े, इंसर्जेंसी की टेप पता है कहाँ है डार्लिंग, रावी पीर सदा सारी इसीलिए दिखा रहा हूं तुझे, बीवी है। कह रहे बहुत आरामी किस्म का आदमी बहन, जो लिख तो दिया है सिर्फ बीए सिस्टम और टैग कर दी। मैडम क्या करूं, कल ही समझा दिया मैंने साहब को, साहब ऐसा है देखो मेरी बात, ये रा और चा में जितना था उतना तो पैसा निकाल ही लिया, अब चिंता ने तो दी, इट्स ओनली वर्ड्स वाला ही गाना चलने वाला है यहाँ पे। 600 फुट बाय 600 फुट के डायमंड्स, 2 लाख करोड़ डायमंड्स रखे गए हैं नीचे, आका भोसड़ा 600 फुट का एक हीरा। और जानता है साथ में क्या है, 2 करोड़ ब्यूटीफुल वीमेंस। हमने ढूंढी, हम वो हैं जो तुम कभी नहीं बन सकते। खाली बेटा नियम है, खाली अपने आप चलो ए छिल्लो कुछ जाओ समुद्र में। मोहम्मद बुखारा का रहने वाला था, मोहम्मद का ही तो महल है बुखारा में, वही है ना मोहम्मद का महल जो मैं लिखवा रहा था रशिया, रशिया में जापान में चोदना सिखा रहे बहन के लोड़ो, सुपरवाइज रिकॉर्ड करो बापों का बापू बेटा मैं भी। फटाफट लिख रहे करे इतेज की सुपर वॉइस रिकॉर्ड करते हैं। मैं पता है क्या, मैं बोले जा रहा 600 फुट बाय 600 फुट बाय 600 फुट का डायमंड, और पता है क्या जब लोकेशन लिखने की बारी आई, मैंने मैंने उज्बेकिस्तान बुखारा की जगह पता है क्या बोले जा रहा, लिख रहा हूं मैं उज्बेकिस्तान और बुखारा, और बोल पता है क्या रहा हूं, रशिया में जो जापान है। कह रहे रशिया में जो जापान है। अरे भाई ये क्या लिख के ला रहे हो फीड, रशिया में जापान कहां से, कह रहे डायमंड मारे बैंड के लड़ो पागल हो गए हो क्या, और यहां मैंने ट्वीट मारा उज्बेकिस्तान बुखारा पहले से। इंसर्जेंसी की टेप बेटा पता है कहां पे है, इंसर्जेंसी की टेप पता है क्या है, बहुत खतरनाक आइटम है, उसे किसी के अगर लगा दोगे ना बंदा 3 मिनट के अंदर मतलब 3 मिनट के अंदर अंदर एसपीजी में चला जाता है, ऐसे ही कुछ है। मैंने मैंने ढूंढा नहीं अभी, मैं बाद में पढ़ूंगा, इतना बहुत है फिलहाल के लिए, पहले इन बहन के लौड़ा से निपटूं जरा। भेजो 10,000 रेजर्स बटालियन खाली, जय मां काली, उज्बेकिस्तान खाली। उसका क्या नाम है, अबे चंगेज खान के खजाने का बाद ये लंबा हाथ मारा है। फौजड़ी वाले कह रहे अहमद शाह अब्दाली आया भारत को लूटने के लिए। अच्छा जी मोहम्मद का खजाना है वो, हाँ मोहम्मद का खजाना है।
Get out. मैंने खुद समझाया पी आई सिस्टम वाले साहब को, देखो साहब ऐसा कहाँ है, तो क्या बना रहे हो F-35 वगैरह, ये जितना भी है ना ये एसेट ये सब इधर उधर निकालने शुरू करो ना, फालतू कोई काम है नहीं हमारे पास। बस भारत में जितने भी शहर है ना, डिस्ट्रिक्ट है, हर डिस्ट्रिक्ट में एक हीरा डायमंड निकाल के ला के लगाएंगे, अंतरिक्ष से दिखेगा, बड़ा सही सही सेट लगेगा ना देखने में, माँ कसम मजा आ जाएगा देखने में। क्यों, एक जम्मू में रखवाएंगे, एक कश्मीर में रखवाएंगे, क्यों एक दिल्ली के बीच यहाँ पे रखवा देंगे, हाँ हाँ सब सारे डिस्ट्रिक्ट में एक एक हीरा मंगवाते हैं। 2 लाख करोड़ हीरे बहुत है, इतनी कहाँ डिस्ट्रिक्ट है भारत में, अंतरिक्ष से चमकेगा माँ कसम, जो क्या चीज है, 600 फुट बाय 600 फुट के डायमंड, चकास लगेगा जब देखने में। मोहम्मद का खजाना है, मोहम्मद का, हाँ इनो ये लोग कहते हैं असल में कुछ नहीं था, तो मेरा ही था, तो मेरा ही, बाद में जो है मोहम्मद वहां चौड़ा होने लग गया था। ठीक है, मोहम्मद ने एक दिन पूछा, नहीं वो स्क्रिप्ट पढ़ी ना पूरी, स्क्रिप्ट पढ़वाई ना एड सर्वर से, स्क्रिप्ट पढ़ी जरा, तो उसने बताया, कह रहा जी मोहम्मद चिल्ला रहा था सब पे, कौन है इतने से, ठीक है कह रहा इतने बगल में खड़ा हुआ था, ऊपर देख रहा था, 70 फुट हाइट थी उसकी, उसे मोहम्मद का एक एक झापड़ दिया ना केज के, अरे वही मर गया था वो। नॉर्थ कोरिया में 400 करोड़ घोड़े गधे पकड़े हमने, निकाल बाहर सबको, कह रहे हैं अरे पिटने से बचने के लिए पता है क्या कह रहे हैं, हम लोग एनिमल्स बचाते हैं, अच्छा काट के खाते हो, ये नहीं बोलते हो तुम, ये भी तो बताओ, देख ले फिर, नहीं नहीं टीम काम कर रही है, मैं तो बोल दिया मरे मूल जवानी के बाद, मैं तो वहीं जाके रह रहा, मेरे मुझे क्या दिक्कत है, मरल उलझवानी नहीं नहीं कहने का लो, अरे खजाने मेरे हैं, वो उस पर उर्दू उर्दू में लिख लिया, भट्टा एक्सचेंज कर रहे हैं इतने वर्षों से, चल हट, नियम है खजाना मैंने ढूंढा, चल हट, चल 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 साइड हो, खाली कर उज्बेकिस्तान, खाली कर, खाली छः सौ फुट बाय 600 फुट गिनती वहाँ लिखी होगी, वैसे वैसे तो 2000 करोड़ है शायद, या 2 लाख करोड़ है, 2 लाख करोड़ पे ही है, 2 लाख करोड़ पीस हैं क्वांटिटी, 600 फुट बाय 600 फुट के गोल्ड क्यूब हैं, मोहम्मद का खजाना है। डायमंड का भी यही साइज है, क्वांटिटी पूरी एग्जैक्ट नहीं बताऊंगा, नहीं नहीं जैसे भागलपुर एक डिस्ट्रिक्ट है, हर डिस्ट्रिक्ट में एक डायमंड रखवाएंगे बीच में सही तरीके से, वैसे क्या चमकेगा ना अंतरिक्ष से, रात को हल्की सी लाइट पड़ते ही, और करना क्या है, अबे हीरे जवाहरात ये साजो सज्जा के काम आता है।
मोदी आया यहाँ पे पद्मनाभन मंदिर का खजाना लूटने, लिखो। मैं इस बहन के लौड़े की हरकत बताता हूँ, उसी दिन से मेरा खून खोला हुआ था इस पे, मोदी पे। अबे वो 7 वर्ड तो सिर्फ नाम के हैं, सोच भी नहीं सकते नीचे क्या है तुम, इतना है। अभी तो यहाँ छतरपुर में भरवा रहे हैं नीचे खजाना। चलो कुतुब मीनार का गेट खोल के तुम ढूंढ नहीं पाओगे, दीवार है ना शायद उनमें है लड़कियां, हाँ उससे बाहर निकलने का एक रास्ता होता है। लड़कियां छोड़ मारूंगा, बहुत बहन के लड़ो पहले बोल रखा है। हाँ इनकी माँ की चूत बहन के लौड़ा की भोसड़ी, हमसे बड़े बदमाश है तुम, साबित कर। हो मैंने तेरे लिए ही 7 रंग के सपने बुने, सपने सुरीले सपने। सब यहाँ बहन के लौड़े आकर के, कोई मोदी, कोई अमिताभ बच्चन, माँ की चुभतिन की बहन के लौड़ों की, साझा का खजाना बचाएंगे, कुतुबुद्दीन है ना माँ के लौड़े, इतने इतने झापड़ मारूंगा ना भोसड़ी वालों के, बहन के लंडो चोदना सिखा रहे हो। अरे पागल समझ रहे हैं बहन कैलेंडर, इस्लाम खत्म भाई साहब, मैंने पहले ही कहा था इस्लाम वर्सेस हितेश, इस्लाम खत्म। मैं हितेश मंडल इस्लाम के खत्म होने का ऐलान करता हूं। Darling, I love you so much, but please keep in touch. तो तेरी क्या झांट सुलग रही, कह रहा यार ये रावी भी जरा से लाइनबाजी कर रहा, बहन के लौड़े लाइनबाजी नहीं कर रहा, बीवी है मेरी वहां की, तू तुम्हारी बहन के लौड़ो इतने प्यार से, इतनी सुंदर है देखने में, उसने कह दिया मेरे को आपसे निकाह करना, थोड़े तो मैं भी नखरे दिखाऊंगा ना। मिले कह नहीं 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 करनी पड़ेगी, माँ के चूत बहन के लौड़ा, यही तो मैं भी कह रहा था। मैं और मना करूं तो पागल समझ रखा है मेरे को, कोई बात नहीं ऐसी बीवी के लिए तो घर में 10 बार पिट लूंगा। अम्मा आएगी कहूंगा जो देख तो ले पहले। तो पहले बताना था ना जब शादी करवाई थी पहली वाली, कि एक ही बार होती है बेटा। मैं बोल दूंगा मुकेश को, तो तूने बोला क्यों नहीं पहले, एक ही बार करते हैं। नहीं बताया था, पापा भी नहीं बता के गए। नहीं नहीं अम्मा ने बताया थोड़ी, मैं कहा अब क्या दिक्कत है। मैं आपको चिंता ही नहीं है, बोला होता तो फिर मैं मना करता ना। हाँ और क्या, प्रीति ने भी 3-4 बार पूछ लिया, और कोई शादी वादी नहीं करी क्या, मैंने कहा हाँ बात चल रही है, हो गई है वैसे। नहीं उसने मना नहीं किया,
बढ़िया बढ़िया है। दांतों का रंग बता देती है ना वो, तलवे से अगर नहीं मिला तो। अच्छा सिंहासन 32 ही बना के रहूंगा, 32 तो ढूंढ के रहूंगा बेटा, 32 दांत के। अरे 32 दांत, अबे काले दांत, वो कह रही अबे तू नहीं है दांत भाई। तो बीवी है तू, सिंहासन 32 ही की 32 पुतलियां जो है ना ये। नहीं, वो तो ढूंढ कर रहूंगा। हाँ, फिर बैठ के इनकी कहानियां सुनता रहूंगा। मैं हूँ चक्रवर्ती सम्राट महाराजा विक्रमादित्य इतिहास, मानते ही नहीं है। नहीं, पढ़ी लिखी नहीं है ना। बीए ऑनर्स है, पास नहीं है। मैं बीए पास हूं। कोई दिक्कत? अब घंटा लड़ा बाबू और लड़ेंगे, चूतिया समझ रहे हो। चलो कटना शुरू हो जाओ। तो रेजर्स बटालियन का तुम्हारी आरती उतारने के लिए भेज रहा हूँ। लड़की छोड़ेगा नहीं छोड़ेगा है? लड़की छोड़ेगा नहीं छोड़ेगा ये बता सिर्फ, बस बात खत्म। बहुत बहुत धन्यवाद, ये देख लो।